स्वागत है आप सभी का वीना हेल्थ एंड ब्यूटी चैनल पे। फ्रेंड्स, मैंने अभी बहुत अच्छी ऑनलाइन शॉपिंग की है और ऑनलाइन शॉपिंग देख के मुझे मजा आ गया। इट्स अमेजिंग। जो चीज़ मैंने ऑर्डर किया है वो आपको कहीं नहीं मिलेगी और मैं हमेशा मोस्टली ऑनलाइन शॉपिंग करती हूँ क्योंकि ऑनलाइन शॉपिंग में आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, कंपैरिजन होती है और वो मैं शॉप में जाके नहीं कर पाती हूँ क्योंकि एक दो शॉप जाती हूँ फिर मैं फटअप हो जाती हूँ और मुझे इतनी अच्छी रियल शॉपिंग नहीं लगती जितनी मुझे ऑनलाइन शॉपिंग लगती है। तो आज मैंने बहुत अच्छी शॉपिंग की है। ये रियली मतलब क्या बोला जाए, वर्थ है और आपकी मनी का फुल यूटिलाइजेशन है। तो देखते हैं मैंने क्या शॉपिंग की है। तो आपको फोटो देख के समझ में आ ही गया होगा, पर मैं अभी बता देती हूँ कि मैंने अपने लिए लहंगा ऑर्डर किया है। शादियों का सीजन है, 2-4 शादी मुझे अटेंड करनी है मायके ससुराल में, तो मैंने एक ऑर्डर किया है, वो मैं आप लोग को अच्छे से रिव्यू बताती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने लहंगा ऑर्डर किया है शादी के सीजन के लिए। देखिए कितना ब्यूटीफुल है। कलर इसका आपका नेवी ब्लू है, डार्क ब्लू है और इसका वर्क देखिए कितना जबरदस्त है। वेलवेट कपड़ा है और बहुत ही हैवी लुक दे रहा है। आप देख सकते हैं इसका वर्क कितना अच्छा है। पूरी वर्क है नीचे जो भी है और उसके बाद किनारों पे पूरा वर्क है, देन ऊपर में इतना वर्क है, यहाँ पे इतना वर्क है। तो आप देख सकते हैं वो बहुत ही सुंदर दिख रहा है ये। और इसकी ब्लाउज दिखा देती हूँ मैं। ब्लाउज का वैसे स्टिच होके नहीं आता, इसका कपड़ा आता है। तो कपड़ा आता है उसको आप कैसे भी स्टिच करा सकते हो। मैंने तो सिंपली इसको स्टिच कराया क्योंकि इसमें डिज़ाइन दिया हुआ था और मैं डिज़ाइन को कोई डिस्टर्ब नहीं करना चाहती थी, इसके लिए इसमें ऐसा डिज़ाइन दिया हुआ था और मैंने इसका सिंपल सा ब्लाउज सिलवा लिया क्योंकि लहंगा में चुनरी ये सब में ढक जाता है तो ब्लाउज मुझे आई थिंक नहीं समझ में आता कि इतना भी ओपन दिखता होगा। और ये पीछे का है गला, उसमें भी डिज़ाइन तो नहीं है बट हाँ स्लीव्स में डिज़ाइन है। और मैंने इसको साइड चेन वाला जो फिटिंग होता है वो करा दिया है। और सबसे बड़ी बात है इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है वो मुझे बहुत पसंद आया चुनरी का। मतलब नेवी ब्लू में आपको गाजरी कलर का चुनरी, वाव सुपर। देखिए क्या लुक आ रहा है। इसमें आपकी बीच बीच में ये गोल गोल डिजाइन आ जाती है और किनारे पे आपका वेलवेट का लेस आ जाता है। तो जितनी भी लेडीज देख रही हो उनको तो बहुत अच्छा लगा होगा, मजा आ गया होगा। अगर आप प्राइस सुनेंगे तो आपके तो होश ही उड़ जाएंगे। आप लोग मिस कर रहे होगे ना, गेस कर रहे होगे कि करीब ये 5000 या 10,000 का होगा, बट आप जो सोच रहे हो उससे काफी कम है। ये मुझे मिली है सिर्फ और सिर्फ 1500 में। आपको यकीन नहीं होगा, जब मेरे पास भी आया था तो मुझे यकीन नहीं हुआ था कि 1500 में पता नहीं क्या मटेरियल देगा, बट इसका मटेरियल देखिए अमेजिंग। और इसकी जो फिनिशिंग देखिए बहुत ही अच्छा है, पूरा वर्क बहुत अच्छा है। तो देखा फ्रेंड्स आप लोगों ने, जिनको भी ऑर्डर करना हो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप ऑर्डर कर सकते हैं। और जो लोग डिस्क्रिप्शन से लिंक से ऑर्डर नहीं कर पाते, अगर वो मुझे कमेंट करते हैं, मैसेज करते हैं, तो भी मैं उनके लिए ऑर्डर कर सकती हूँ। और प्लीज़ जिनको भी अच्छा लगा हो और जिनको भी मेरे हेल्थ टिप चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।